क्या आप जानते हो दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी कौन सा है? जिसे पक्षियों में सबसे खतरनाक पक्षी की संज्ञा दी गई है वह जिसे सर्वभक्षी पक्षी भी कहा जाता है। वर्तमान में ऑस्ट्रेलिया और न्यू गुयाना में पाया जाने वाला एक पक्षी कैसोवरी शुतुरमुर्ग और एमू से भी ज्यादा के बाद तीसरा बड़ा और ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा पक्षी है। यह पक्षी 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकता है। यह पक्षी 2 मीटर तक आसानी से उछल सकते हैं। यह मनुष्य को भी जान समेत मार सकती है। इसकी वजन 60 किलो के आसपास होती है और इसका जीवन काल 40 से 50 वर्ष तक का होता है। यह पंछी उड़ नहीं सकते क्योंकि इनके पंख इनका वजन लेकर उड़ने में असमर्थ होता है।